हेलो फ्रेंड्स, ये शाम का टाइम है हमारे गांव का। इस वक्त हम थोड़ा सा बाहर घूमने आए थे। तो ये घर से भी को थोड़ा सा बाहर जाते ही ये खेत है जहाँ पे मतलब फसल वगैरह तो कोई उगती नहीं है, बट यहाँ पे जानवर वगैरह चरते हैं। तो यहाँ पे बिल्कुल देखिए कितना अच्छा शांत माहौल है, कितना अच्छी ग्रीनरी है। हाँ, ठंडी हवा चल रही है। देखो बच्चे घूम रहे हैं, यहाँ पे खेल रहे हैं खेतों में। जानवरों की आवाज़ें, पक्षियों की आवाज़ें, सॉरी, तो पक्षियों की आवाज़ें आ रही हैं। जानवर घास वगैरह चल रहे हैं यहाँ पे, गाय वगैरह। तो ये देखिए ये मोर, सुनाई दे रहे हैं आपको? मोर कर रहे हैं। ये देखिए मोर हैं। कितना शांत माहौल है। शहरों की ज़िंदगी से बड़ी आरामदायक ज़िंदगी है यहाँ की। कोई बस की आवाज़ नहीं, कोई ट्रक की आवाज़ नहीं। देखिए कितना शांत माहौल है, कितना शांत माहौल है। सच में दिल करता कि यहीं पे रह जाए बस, बट क्या करें, कुछ मजबूरियाँ होती हैं जिसकी वजह से हमें यहाँ पे दूर रहें यहाँ से। देखिए कितना शांत माहौल है। टेम्परेचर अभी अराउंड 25-26 के आसपास का टेम्परेचर होगा। बिल्कुल कूल है एज़ कम्पेयर टू अभी जो पंजाब का जो टेम्परेचर चल रहा है। सो इट्स गुड। थैंक यू।